बच्चों, आज हम लोग इंग्लिश में एनिमल्स नेम सीखेंगे और पढ़ेंगे। क्या करेंगे? सीखेंगे और पढ़ेंगे। वेरी गुड। अब काऊ माने क्या होता है बेटा? गाय। क्या होता है? गाय। डॉग माने क्या होता है? कुत्ता। क्या होता है? कैट माने क्या होती है? बिल्ली। क्या होती है? वेरी गुड, बच्चे तो बहुत होशियार है भाई। हॉर्स माने क्या होता है? घोड़ा। क्या होता है हॉर्स माने? वेरी गुड।